Okay, so welcome back. So I was talking about the difference in the periodic nature of discrete time exponential signal, which is mathematically represented in this manner. So one of the things that we observed, which is not present in the continuous time exponential signal, is that this omega naught, if you start with omega naught equal to zero, and then if you keep on increasing omega naught, so after you, your frequency becomes equal to omega naught plus 2 pi, you again get the same signal. So it means for discrete time exponential signal, we need to consider only this interval, either 0 to 2 pi, or from minus pi to plus pi. Okay. So for this type of signal, we only need to observe the behavior of the signal between this interval. After this interval, the signal behavior will be repeating itself. The second point is, so let's assume that omega naught is zero. This is your starting frequency. If you put omega naught equal to zero, you get a constant signal, and we know that constant signal is periodic. And now if you start increasing omega naught, so omega naught equal to zero, and then you start increasing it. So from omega naught equal to zero, we start increasing omega naught. So omega naught equal to zero is a constant signal, but it is periodic. But as you increase omega naught, so it means the rate of oscillation will increase. As soon as omega naught becomes equal to pi, we get the maximum rate of oscillation. We get the maximum rate of oscillation. And if we further increase, and if we further increase omega naught, the rate of oscillation will start decreasing. Until omega naught becomes equal to 2 pi, and we get the same constant signal, this one. So another point that we need to identify is that for discrete time exponential signals, the maximum frequency will be when omega naught is equal to pi, or it is close to pi. And if frequency is equal to zero, or if frequency is close to 2 pi, then it means it is a low frequency signal. Now, if you compare this statement with the statement I made about this signal, what I mentioned about omega naught, that as you increase omega naught, the rate of oscillation will increase. If you keep on increasing omega naught, and the rate of oscillation will increase and increase and increase, and this trend will continue up to maybe in omega naught equal to infinity. But now in this discrete time case, if you start with omega naught equal to zero, you get a low frequency signal, which is a constant signal.
when you increase omega naught, so the rate of oscillation increases, and at this value, omega naught equal to pi, you get the maximum frequency. Now you are expecting that if you further increase omega naught more than pi, the frequency will further increase, but it is not like that. After omega naught equal to pi, if you increase omega naught more than pi, the frequency or rate of oscillation will start decreasing. It will decrease. And when omega naught becomes equal to 2 pi, you get the same situation. That is, it again become a constant signal. So that is another difference that you need to understand. Also, as I mentioned that for discrete time periodic signals, if omega naught is close to zero or omega naught is close to 2 pi, it means it is a low frequency signal. And if omega naught is equal to pi or omega naught equal to minus pi, it means you are dealing with a higher frequency. That is what I mentioned. Now let's come to the another point. For this signal, we mentioned that it is periodic and the fundamental period is 2 pi by omega naught. This is something that we have covered. Now, what about this signal? What is the fundamental period of this signal? Or the question is it periodic? Or is it periodic? So again, we can use the condition that we have developed to check the periodic nature of any signal. So what is that condition? If any periodic discrete time signal is periodic, it must fulfill this condition. For all values of n. So let's test this signal based on this condition so that we can find answer to this question. So e to the power j omega naught n equal to e to the power j omega naught small n plus capital N, which means on the right hand side we have e j omega naught n e to the power j omega naught capital N. Now, in order to fulfill this condition, what is the requirement? N is equal to e j omega naught capital N must be equal to 1. Now we already know that this omega naught equal to zero is one possibility, but omega naught equal to zero is a very special case, which means we are dealing with a constant signal. So I don't want to find out that special case that when omega naught is equal to zero, this signal will be constant and we know that it will be periodic. I am more interested in that situation when omega naught is not equal to zero. So under that case, what is the possibility that omega naught is not equal to zero, but we still get this to be equal to zero? So kya condition hogi ji? Sir, omega naught is equal to 2 pi divided by... Yes, to isko main generalize kar leta hu. It means ki ye aapke paas jo omega naught n hai, it must be equal to some multiple of 2 pi. So let's assume कि मेरे पास ये किसके बराबर है 2 pi m. So whenever we have this condition कि omega naught n multiple of 2 pi होगा, इसका आंसर 1 के बराबर आएगा. So omega naught n को मैंने 2 pi m के बराबर. And of course ये जो मैंने m introduce किया, ये m क्या चीज है? It is some multiple, or you can call it is an integer.
So we have this condition now that for discrete time periodic signal, इसको मैं इस फॉर्म में लिख लेता हूँ कि omega naught divided by 2 pi must be equal to m divided by n. Now, why I have written this condition in this manner is because of one of the reason that for this signal to be periodic, for this signal to be periodic, it must fulfill this criteria. And what is that criteria telling us? That omega naught divided by 2 pi must be equal to m by n. What is m? M is an integer. What is n? Yes, sir. What is n? Period. Period. It is period, but it is also? Integer. Integer. So integer divided by integer, what kind of number is this? Rational number. ठीक है, so that is one important point that I was interested in deriving. That for this signal, that is x of n equal to e raised to power j omega n, as well as if you have a signal cos omega naught n, or if you have a discrete time signal equal to sine omega naught, they can only be periodic if they fulfill this criteria. And what is that criteria? That omega naught divided by 2 pi must be some rational number. If you don't get a rational number for any of these signals, then they will not be periodic. So now you compare this difference with the signals like x of t e raised to power j omega t, x of t equal to sine omega t, or x of t cos omega t. If I ask you this question, are they periodic? What will be your answer? Yes. You will say yes. Yes. Without testing any criteria. But now if I ask you the same question about these signals, what will be your answer? Must fulfill the condition. They must fulfill this criteria. If they fulfill this criteria, I will say they are periodic. If they don't fulfill this criteria, I will say they are not periodic. So that is the main difference that I wanted to point it out between continuous sir, time continuous discrete time. Excuse me, sir. सर ये जो आप m लेके आ गए, ये जब हम कंटिन्यूस में कर रहे थे उसमें सर, अब हम अगर m लेके आते तो इसमें तो सिर्फ फर्क n और t का है ना, बाकी इक्वेशन एक जैसा है. एक में सर आप m लेके आए और उसमें m नहीं था. नहीं, उसमें भी एंड अगेन वो अगेन उस वक्त मैं एक बड़ा स्पेसिफिक पीरियड की बात कर रहा था. वो कंडीशन यहाँ पे भी वहाँ पे भी वैलिड है. अगर मैं इसको लिख लेता हूँ ताकि वो कंडीशन बना के इस तरह अगर नहीं वो से नहीं आएगा. लेट्स फाइंड इट आउट. आप जो कह रहे हैं उसको मैं भी पता कर लेता हूँ. आप इसकी बात कर रहे थे कि x of t is equal to x of t plus t for all t. So we said e j omega naught t must be equal to e j omega naught t plus t. So you get e raised to power j omega naught t e raised to power j omega naught capital T. So in order for this condition to be valid, e raised to power j omega naught t must be equal to 1. Yes? Yes, sir. Now, for this condition to hold, it means again omega naught equal to 0 ko hum side pe kar lete hain. Omega naught 0 special case hai, we know wo constant signal ko represent karta hai, aur us case mein bhi signal hamara periodic hoga. So agar isko generalize karu, main kahunga ki e raised to power omega naught t 1 ke barabar tabhi hoga jab omega naught t jo hai multiple of pi ke barabar ho. ठीक है, इसको मैं यहाँ पे केस एक रिप्रेजेंट कर लेता हूँ. बट अगेन दिस केस, व्हाट केस, के क्या चीज है? इंटीजर. जस्ट टू मेक अ डिफरेंस, वहां पे क्यों कंटीन्यूअस टाइम में एम शो कर रहा था,
इस पर कंटिन्यूअस टाइम के लिए एक डिफरेंट मैंने सिंबल बट इट इज स्टिल एन इंटीजर ठीक है सर ओके सो नाउ व्हाट इज द क्राइटेरिया ओमेगा नॉट टी इक्वल टू 2 पाई के सो लेट मी ओके इसका मतलब है कि टी इज इक्वल टू 2 पाई के डिवाइडेड बाय ओमेगा नॉट So these are 2 pi नीचे रहने देना उसकी तरह जिस तरह k divided by w naught था उसी equation की तरह तर्ज में बना ले उससे क्या हो जाएगा 2 pi नीचे रहने दे तो इसके लिए फिर सर ये condition बन गया ना उसकी okay, तरह बना लेते हैं क्या आप क्या क्या, क्या लिखूं मैं आप बताएं चलें आप जो बता रहे हैं मैं वही लिख रहा हूं चलें बताएं क्या लिखूं t divided by 2 pi k divided by t divided ना सर ऐसे नहीं ओमेगा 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 नॉट डिवाइडेड बाय 2 pi और k को नीचे उधर t के नीचे लेके ओके t डिवाइड बाय k इज इक्वल टू ओमेगा नॉट ओमेगा नॉट डिवाइडेड बाय 2 pi ये कह रहे हैं आप यस सर लिखूं इक्वल टू यस सर इक्वल टू t डिवाइडेड बाय k डिवाइडेड बाय t यस लिख दिए अब तो सर ये भी सर ये कह रहा है कि भी ये सर ये तो सब रियल रियल नंबर के लिए वो सेटिस्फाई होगा वो सिर्फ रेशनल के लिए होगा यस यस यू आर राइट ये यही इसका आंसर है ये की क्या चीज है व्हाट इज के इंटीजर है व्हाट अबाउट टी व्हाट अबाउट टी पीरियड है सर फंडामेंटल पीरियड है नहीं क्या है ये सर आप कह रहे हैं कि ये इंटीजर है ये क्या चीज है ये किस किस्म का नंबर है ये भी एंटी ये भी इंटीजर है ये भी इंटीजर चलें जी ये जो आप ये जो अपनी आपने आंसर दिया है इसी में आपकी कंफ्यूजन है क्या टी सर टी इंटीजर ये इंटीजर होगा टी हमेशा 1 रियल नंबर है सर जी होगा 3 होगा 4 होगा क्या टी रियल नंबर है सर जी 1.2 नहीं हो सकता 1.3 नहीं हो सकता सर सर वहां पे जो n n n की बात कर रहे हैं सर जो हमने n लिखा था उसको सर आपने इंटीजर बोला था तो वो भी तो इंटीजर नहीं है n को अगर आप इक्वेशन में हमने ऊपर पुट किया था तो उसको हम सर टाइम पीरियड बोलते हैं चलें जी आपने पहला लेक्चर लिया मेरा फर्स्ट लेक्चर अटेंड किया ये डिस्क्रीट मैंने आपने पहला लेक्चर अटेंड किया कि नहीं किया ये सर किया मैंने उसमें किया है तो आपके ख्याल में डिस्क्रीट टाइम सिग्नल के लिए हमने क्या कहा था कि n n क्या चीज है ये अभी तक जो आज पूरे लेक्चर में मैंने प्लॉट भी किया था जब मैं एक डिस्क्रीट टाइम सिग्नल को प्लॉट कर रहा था ये n को मैं क्या ले रहा था ये क्या चीज थी ये जो मैं यहाँ पे शो कर रहा था ये क्या चीज है n ये क्या वैल्यूज हो सकती हैं आपके ख्याल में इंटीजर सर जी डिस्क्रीट वैल्यूज 0, 1, 2, 3, -1, -2, -3 तो अगर इस जो भी सिग्नल है x of n है इसका पीरियड अगर मैं आपको कहूं क्या होगा तो वो पीरियड हमेशा क्या होगा इंटीजर इंटीजर और जब हम कंटिन्यूअस टाइम सिग्नल की बात करते हैं वहां पर एनी रियल नंबर कोई भी रियल नंबर यस दैट इज द आंसर द क्वेश्चन वी पूछ रहे हैं कि इस केस में ये टी की जो वैल्यू है कुछ भी हो सकती है तो हाउ कैन यू से कि टी जो है वो इंटीजर होगा ओके कंफ्यूजन क्लियर हो गई आपकी ओके यस सर थैंक यू सर वेलकम ओके सो नाउ वी नो के हाउ टू चेक द पीरियोडिक नेचर ऑफ अ सिग्नल सो लेट्स टेस्ट योर नॉलेज एंड solve some examples so that you fully understand this idea let me consider two signals first in continuous time and then in discrete time continuous time mein mere paas ek signal hai cos 2 pi small t divided by 12 और इसका exactly discrete time में एक version है जिसको मैं लिख रहा हूँ cos 2 pi by 12 divided by so if I ask you this question is this periodic Thank you.
यस ये पीरियडिक है यस सर यस सर ये पीरियडिक ही है ओके एंड व्हाट इज द पीरियड मतलब पाई बाय सिक्स व्हाट इज द पीरियड ऑफ दिस सिग्नल 1/12 पीरियड 2π इसका पीरियड 2π ही होते हैं 2π/6 12 थोड़ा सा और ज़ेन ज़ेन पे जोर डालें जी इसका फंडामेंटल पीरियड क्या है जी टू पाई सर टू पाई बाय ओमेगा नॉट 5/6 चलें जी ये तो हम बहुत फिर पीछे जाना पड़ेगा हमें दोबारा से कि आप लोग इस सिंपल से सिग्नल का पीरियड नहीं बता सकते फंडामेंटल पीरियड और फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी की रिलेशनशिप हम डिराइव कर चुके हैं उसके बेस पे आई एम आस्किंग यू कि इसका फंडामेंटल पीरियड बताएं 1/12 आप कह रहे हैं कि मैं टी की जगह लिखूंगा 1/12 रेशनल नंबर आ रहा है सर रेशनल चलें जी सर पीरियडिक है सर ओके जी थैंक यू फॉर अगेन किसी ने मुझे बताया कि रिकॉर्डिंग मैंने स्टार्ट नहीं की हुई थी अभी तक नहीं सर स्टार्ट तो थी पहले से हम लिख रहे थे आई डोंट नो जी मोहम्मद हारिस ने मैसेज किया कि मैं रिकॉर्डिंग नहीं की क्या शुरू से रिकॉर्डिंग ऑन नहीं थी कि दरमियान में कहीं मुझसे मिसप्लेस हो गई जी सूरी से सर आन थी सर ओके चलें इस तरह बाज़ औक़ात ड्यू टू सम रीज़न मुझसे अगर कभी भी लेक्चर के दौरान में रिकॉर्डिंग आपको नज़र आ रही हो कि मैं नहीं की तो मुझे प्लीज़ रिमाइंड करा दिया करें ठीक है सर जी ओके चलें जी हम किसका दिख रहे थे हाँ चला गया यस सो कुछ लोग कह रहे हैं कि नो है तो वो कह रहे हैं कि इसलिए नो है कि इरेशनल नंबर है और इरेशनल नंबर क्या है आप लोगों के पास जी What is the irrational number जो आप कह रहे हैं कि आ रहा है? चलें जो कह रहे हैं yes वो बता दें चलें जी yes सर जी periodic और rational number सर ये irrational आएगा okay और क्या क्या आ रहा है आपके पास 7.75 period आता है इसका period क्या आता है दोबारा बताएं 7.75 चलें जी अब आप ये 7.75 क्या अभी अभी हमने कुछ डिस्कस नहीं किया इंटीजर तो नहीं हुआ यस तो ये देखिए आपके कुलीग ने बता दिया कि आप मिस्टेक कर रहे हैं जी फीमेल स्टूडेंट की आवाज आ रही है वो बता रही थी क्या है जी आप कह रही हैं कि क्या आ रहा है जी पीरियड आपके पास जो कह रही थी कि 31 तो आपके पास जो नंबर आ रहा है वो क्या आ रहा है 4/31 क्या रहा था 4/31 which is a rational number 31 is the period yes sir yes ठीक हो गया चलें जी एक और example कर लेते हैं you have a signal x of t is equal to cos t by 6 and you have a signal x of n is equal to cos of n by 6 and now you need to tell me about their periodic nature ye periodic hai ya nahi hai ye hai sir aur ye to hai baghair puche okay to lekin puchna kya padega aap logo se ki period bataye ji jo aap bahut se abhi tak galat bata rahe hain mujhe ji is case mein mere khayal mein sabko sahi batana chahiye ki kya period hoga iska sir 12 pi जी क्या लिखूं जी 12 pi कोई और आंसर है जी यही है सबके पास आंसर 12 pi
यस सर 12 पाई ओके व्हाट अबाउट दिस सिग्नल सर नहीं है ये नहीं है सर जी नहीं है और क्यों नहीं है ओमेगा नॉट ओवर 2 पाई 1 बाय 6 आएगा तो वो रेशनल नंबर नहीं है सर ओमेगा नॉट बाय 2 पाई किसके बराबर आ रहा है 1 बाय 6 1 बाय 6 तो 1 बाय 6 रेशनल नहीं है One by six rational नहीं है जी someone else no sir ये irrational number है क्योंकि ये खत्म नहीं हो हमारी पाई ये irrational number है जी क्या कह रही हैं आप omega not is equal to 1/6 तो क्या आपकी जो आपके पास क्या नाम आंसर आ रहा है क्या लिखेंगे ओमेगा नॉट डिवाइडेड बाय 2 पाई किसके इक्वल आ रहा है आपके पास जिसके बेस के ऊपर आप लोग मुझे बता रहे हैं कि ये पीरियोडिक नहीं है रेशनल तो है सर रेशनल है सर इसका पीरियड भी इरेशनल आएगा तो सर m डिवाइड बाय इरेशनल नंबर वो इरेशनल नंबर आएगा तो क्या है वही जो मैं पूछ रहा हूं तो आप मुझे बताएं ना कि ओमेगा नॉट डिवाइडेड बाय 2 पाई किसके बराबर आ रहा है m डिवाइड बाय 12 पाई सर 1 डिवाइड बाय m डिवाइड बाय 12 पाई सर m कहां पे m व्हाट इज m यू मस्ट नो अबाउट m सर m 1 के बराबर है और n 12 पाई के बराबर 12 पाई के बराबर है यस 1 ओवर 12 पाई आएगा व्हिच इज इरेशनल नंबर सो इट मींस इट डजंट फुलफिल दिस क्राइटेरिया ओमेगा नॉट 2 पाई इज नॉट इक्वल टू m बाय n सम इंटीजर डिवाइडेड बाय इंटीजर ओके सो दिस इज हाउ यू कैन टेस्ट कि ये हमारे पास पीरियोडिक सिग्नल नहीं सर समझ नहीं आई सर फिर से बताइए सर समझ नहीं आई लेट मी शेयर द अटेंडेंस लिंक बिकॉज़ हमारे पास लास्ट 10 मिनट्स रह गए हैं एंड देन वी कैन आंसर एनी क्वेश्चन दैट यू हैव ओके जी मैंने की समझ नहीं आई ओके अटेंडेंस लिंक मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दी है चैट विंडो में सो विद इन 10 मिनट्स आप लोग अपनी अटेंडेंस मार्क कर लें सो द हमारा जो आंसर था ये इसकी तरफ चले जाते हैं ये cos n by 6 है तो क्वेश्चन था कि ये पीरियोडिक है या नहीं है तो आप सब लोगों ने बताया कि नो है नो का रीजन क्या था किस बेस पे आप नो कह रहे हैं जो हमने क्राइटेरिया डेवलप किया है कि अगर एक सिग्नल पीरियोडिक होगा डिस्क्रीट टाइम में तो उसके लिए ओमेगा नॉट डिवाइडेड बाय 2 पाई एक इरेशनल नंबर आना चाहिए ठीक है इस केस में जब आप ओमेगा नॉट डिवाइडेड बाय 2 फाइंड करते हैं तो आपके पास आ जाता है 1 ओवर 12 पाई जो कि रैशनल नंबर नहीं है जिसके बेस के ऊपर आप कह रहे हैं कि ये नॉट पीरियोडिक सो नाउ यू नो कि किसी भी डिस्क्रीट टाइम में किसी भी सिग्नल को पीरियोडिक आप डायरेक्टली नहीं कह सकते यू नीड टू फर्स्ट चेक इट्स क्राइटेरिया बेस्ड ऑन द कंडीशन जो हमने डेवलप की है ये दिस वन एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट भी आप नोट कर लें कि मैंने इसको लिखा हुआ है कि m by n है ठीक है सो ये जो डिनोमिनेटर में आपके पास है ये इसका पीरियड होगा ठीक है बट यू नीड टू मेक श्योर कि ये जो आपके पास रेशियो आ रही है इसको आपने रिड्यूस करना है टू इट्स फॉर्म ताकि आपके पास अदर व्हाट आई एम सेइंग इज कि अगर आपके पास इस तरह आ जाए कि ये आ जाए 2/12 आ जाए m by n किसके बराबर आ जाए 2/12 तो आप ये नहीं कहेंगे कि इसका पीरियड 12 है पहले आप इसको रिड्यूस करेंगे किसमें 1 डिवाइडेड बाय 6 अब आप कहेंगे कि इसका जो पीरियड है वो 6 सो मेक श्योर कि जो रेशियो है इसको आपने फैक्टर आउट करना है ताकि आपके पास ये 2/12 को 1/6 फॉर्म में लिख सकते तब जाके आप कहेंगे कि डिनोमिनेटर में जो टर्म है दैट कोरिस्पोंड्स टू एंड बिफोर आई
कंक्लूड टुडेस लेक्चर, एक लास्ट एग्जांपल हम कर लेते हैं कि अगर आपके पास दो सिग्नल्स हों, सॉरी एक सिग्नल हो जो कि सम ऑफ टू सिग्नल्स हो, लेट्स से 2π/3n प्लस e टू पावर जे 3π/4n. सो दिस सिग्नल इज नाउ मेड अप ऑफ टू सिग्नल्स. सो इन ऑर्डर टू फाइंड आउट कि क्या ये सिग्नल पीरियोडिक है या नहीं है, और अगर ये पीरियोडिक है तो फिर इसका फंडामेंटल पीरियड क्या है, ये आप कैसे फाइंड करेंगे. ठीक है, व्हाट इज द पीरियड, पहले आप अगर इसका मुझे पीरियड बता दें कि इसका फंडामेंटल, या ये पहले पीरियोडिक है या नहीं है और फिर इसका फंडामेंटल पीरियड अगर मुझे आप बता दें, और इसी तरीके से इसका फंडामेंटल पीरियड अगर तो ये पीरियोडिक है क्या होगा. कैन एनीवन आंसर दिस क्वेश्चन? ये सर पहले वाला, ये n1 पीरियडिक है और इसका फंडामेंटल पीरियड 3 आता. ओके, और दूसरे का 4 आएगा, नहीं 4 बाय कुछ इस तरह आएगा, 6 आएगा, 6 बाय नहीं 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 4 बाय 3 आएगा, 2 का 6 इसका जी. कोई और आंसर बताया जी, एक एक तो ने बता दिया जी, ये पीरियडिक सिग्नल है, इसका फंडामेंटल पीरियड 3. अब इसके बारे में हम सोच रहे हैं कि ये पीरियोडिक है या नहीं, अगर पीरियोडिक है तो इसका फंडामेंटल पीरियड क्या है? 8/3 है. 3/8/ अगेन एक चीज आप लोग फिर बार बार भूल रहे हैं, चाहते हैं ये इंटीजर में नहीं आता, अगर डिवाइड में आता है ये नहीं है, ये पीरियोडिक ही नहीं है. ये पीरियोडिक नहीं है. ओके चले जी, एक दूसरा आंसर आ गया. बिफोर आई गिव माय आंसर थोड़ा सा और आप लोग सोचें, बताएं सर. n2 8 है सर. ओके, तो इसका मतलब है कि ये पीरियोडिक है. यस सर. और कितना है? 8 सर. 8. ओके, अब बताएं कि इस सिग्नल का पीरियड क्या होगा जिसको मैंने n कहा. LCM of these two. क्या होगा? इस दोनों का LCM लेना है सर. क्या होगा जी? क्या होगा? 24. 24. Correct answer. So you need to find out के ये जो signal है और ये जो दूसरा signal है, इन दोनों का common period क्या होगा? जब ये अपना multiple of periods produce कर लेगा 3, 6, 9, 12, 15, 18, तो इसका और इसका जो common जो point होगा, ये वो पॉइंट होगा जिसके बाद ये सिग्नल जो है अपने आप को रिपीट कर रहा होगा. ठीक है, सो दिस इज द क्राइटेरिया जो आप लोगों ने बता दिया किसका आप लोगों ने कॉमन. सर ये 8 के समझ नहीं आ रही बार बार सर, ये 8 कैसे आया सर? ये कंडीशन जी, मैं अगेन दिस इज समथिंग जो आपने खुद थोड़ा सा प्रैक्टिस करनी है. मैंने आपको ये रूल बता दिया जी, ओमेगा नॉट डिवाइडेड बाय 2 पाई फाइंड करना है. ठीक है, इससे जो भी नंबर आएगा और उस अकॉर्डिंगली जो मैंने कहा है m by n होगा, और मेक श्योर कि ये m by n जो है इसको आपने रिड्यूस करना है ताकि ये आपस में कैंसिल ना हो सके. तो जो भी आपके पास डिनोमिनेटर में जो कुछ भी होगा वो इसका पीरियड होगा. इस केस में जब आप करेंगे ओमेगा नॉट बाय 2 पाई जब आप करेंगे डिनोमिनेटर में, डिनोमिनेटर को मैं स्किप कर रहा हूँ, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे आपके पास 8 आएगा जिसकी वजह से आप कह रहे हैं इसका पीरियड 8. अब ये अगेन इट इज नॉट इतनी कॉम्प्लिकेटेड इक्वेशन नहीं है कि आप ओमेगा नॉट 2 पाई से नहीं निकाल सकते. ठीक है, ये आप निकाल लेंगे तो आपके पास ये आ जाए. ठीक है सर, और उसके बेस पे आपके पास कॉमन पीरियड 24 आ जाएगा जो कि इस सिग्नल का है, जो कि इस सिग्नल और इस सिग्नल की एडिशन से बना हुआ है. ओके okay, so that's sir. It for today. So any question? जी बोले सर, अगर इन केस यहाँ पर n2 हमारे पास इरेशनल होता तो फिर हम n क्या लेते सर? n2 क्या होता? अगर n2 इरेशनल होता सर, what do you mean irrational? n2 रेशनल किसे कहते हैं? For example क्या कह रहे हैं n2 क्या होता? Let's n2 periodic नहीं होता ना, क्या मतलब होता ये जो ये 1/3 होता सर जी, for example 1/3 हो. 1/3. अब क्वेश्चन ये है कि क्या n2 1/3 हो सकता है कि नहीं हो सकता? इस पे थोड़ा सा आप सर, नहीं हो सकता सर ये, क्योंकि इंटीजर आएगा तो मतलब वो पीरियडिक ही नहीं है. मतलब सर जी, इसका कहने का ये मतलब है अगर दूसरा नॉन पीरियडिक हो
नॉन पीरियडिक हो तो ये भी नॉन पीरियडिक होगा, ये भी नॉन पीरियडिक, पूरा नॉन पीरियडिक, यस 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 सर, यस पीरियडिक प्लस नॉन पीरियडिक नॉन पीरियडिक। ओके ओके ओके, कुछ स्टूडेंट मुझे कह रहे हैं कि आवाज नहीं आ रही, तो अगेन बाकी लोगों को आवाज आ रही है, इसका मतलब है कि ये प्रॉब्लम आपके एंड पे, और अगेन क्योंकि लेक्चर मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो अब अगर दोबारा से आप अगर लेक्चर का कोई पार्ट आपसे मिस हो गया तो आप इसकी रिकॉर्डिंग सुन सकते हैं, देख सकते हैं, तो जो चीज आप नहीं देख पाए थे वो आप देख लेंगे, ठीक है। Okay, so that's it for today. Thank you very much. See you next week, inshallah. Allah Hafiz. Allah Hafiz.